see the textbook gravitation chapter on your screen? It's refreshing. Yes, now I can see. You can see now. So this is the gravitation chapter. So as it starts, you can see it says gravitation. We're going to learn about Kepler's law, acceleration due to gravitational force, free fall, escape velocity, and all. So first, can you recall there are questions? First question is, what are the effects of a force acting on an object? So if the a force acts on an object, what is the effect of it? The object will either move. Various forces are applied on it. That's why. And we have discussed this in the PPT also. We have discussed these can you recall questions. What types of force you are familiar with? So there are different types of force. Gravitational force is the force which has been discovered by? Gravitational force was discovered by whom? Sir Isaac Newton. Sir Isaac Newton, right? So here you can see now below what is highlighted in red, you have to underline in your textbook in red. What is highlighted in blue, you underline in blue in your textbook. Okay? Okay. So as as you see the screen, you continue doing that also in your textbook. Yes. So first thing, so here we are. So first thing, what we are doing is gravitational force. What is this? It is a universal force. Universal force would mean, universal means it is present everywhere. Everywhere in the universe. Not just on Earth, but in all planets, everywhere in the universe. So it's a universal force, and it acts not only between two objects on the Earth, but also between any two objects in the universe. Right? Universe, yeah. So do you understand this sentence? No problem? No. Understood? Yes. Okay. Then two second. Minutes, I have adjusted the camera. Yeah. If you want, you can switch off your video too, because we'll be doing this only. Now, at least I should be able to hear you. So it's okay. No problem. Yes. Gravitational force. Yeah, I can hear you. Yes. Okay. Then next is gravitation. What is phenomenon of gravitation? It was discovered by Sir Isaac Newton. So that is underlined. Yes. You can underline the way it is done. And what he saw was apple falling from a tree, which resulted in him questioning and finding out about gravity as it existed. So you are the first to question. Gravity always existed. So in scientists, you should understand the difference between discovery and invention. Invention means inventing something. Kuch naya banana. और डिस्कवरी क्या होता है? डिस्कवरी मींस कुछ है, उसको खोज निकालना, मतलब है, ऑलरेडी है. जैसे हमने जमीन खोदी और हमने हीरा खोजा, डिस्कवरी ऑफ अ डायमंड. डायमंड खोजा हमने, लेकिन डायमंड हमने बनाया नहीं है. इन्वेंशन मतलब जैसे टीवी का इन्वेंशन हुआ है, रेडियो का इन्वेंशन हुआ है, किसी ने ऐसी चीज बनाई है ना, तो ये डिस्कवरी थी. क्या ग्रेविटेशन डिस्कवर हुआ, एप्पल फॉलिंग फ्रॉम अ ट्री रिजल्टेड इन दिस होल डिस्कवरी. तो वो यहाँ डायग्राम भी जो है वो यही दिखा रहा है. देखो अर्थ से एप्पल ट्री से गिर रहा है, वो भी ग्रेविटी है. मून अर्थ की तरफ अट्रैक्ट होता है, वो भी ग्रेविटी है. तो ये जो प्लैनेट्स होते हैं, प्लैनेट्स का कैसे होता है कि प्लैनेट्स जैसे गोल गोल घूम रहे, सन के गोल गोल घूम रहे, मून अर्थ के गोल गोल घूम रहे, बराबर. तो ये कैसे घूम रहा है, क्यों घूम रहा है? मून को गोल गोल घूमना नहीं है, ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ द अर्थ जो मून को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है. तो वो यहाँ तक ही अट्रैक्ट हो पाता है. मून को जाना है सीधा, सीधा आगे जाना है, लेकिन अर्थ उसको हर पॉइंट पर अट्रैक्ट कर करके उसके अपने गोल गोल घुमा रहा है. अर्थ की ग्रेविटी की भी लिमिट है, इससे ज्यादा वो पुल नहीं कर सकता. और ज्यादा अर्थ की ग्रेविटी हो जाएगी तो मून और पास आ जाएगा, बहुत ज्यादा हो जाएगी. जैसे मीटियोर होते तो पूरे अर्थ के अंदर वो क्रैश हो जाते हैं, है ना. तो ये ग्रेविटी होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स से ही प्लैनेट्स रिवॉल्व अराउंड द अर्थ. एप्पल एनीथिंग गोज अप कम्स डाउन, तो वो है. यहाँ पे वही मार्क किया हुआ है, ग्रेविटेशनल फोर्स अर्थ और मून के बीच में भी होता है, ये पता होना चाहिए. तो देयर इज ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन अर्थ एंड मून. ठीक है, बाकी का भी आप चैप्टर पढ़ सकते हो, बट दैट इज लाइक ये की पॉइंट्स जो है मैं मार्किंग करवा रही हूँ, वो अगर समझ में आ जाएगी तो आप पूरा चैप्टर पढ़ोगे तो इजीली समझ में आ जाएगा. बीच का पार्ट जो मतलब है, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है चैप्टर, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है. उसमें अगर बीच में पढ़ने में भी आपको कुछ नहीं समझ में आता है तो वो भी डाउट्स में लेकर आओ कि ये मुझे ये पार्ट नहीं समझा. ठीक है, ओके. तो ये तुम होमवर्क है, तुमको चैप्टर फिर पढ़ना भी है. ठीक है, फिर है फोर्स एंड मोशन. तो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन हमने ऑलरेडी किया है 9th स्टैंडर्ड में, फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, थर्ड लॉ. पता है तुमको? जस्ट अ सेकंड. या
न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन लिखा हुआ दिख रहा है? हाँ दिख रहा है ना? हाँ ठीक है, तो ये देखो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन क्या है कि ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पे है, ये एक्चुअली 9th स्टैंडर्ड का है, 10th स्टैंडर्ड में नहीं है, लेकिन हम एक बार उसको समझने के लिए देख लेंगे हा? और 9th स्टैंडर्ड का सिलेबस एक्चुअली पहले था कि 10th में भी आएगा, लेकिन उन्होंने फिर डिसाइड किया आपके 10th स्टैंडर्ड में नहीं आएगा। फर्स्ट ईयर जो बोर्ड एग्जाम था ना 2019, उसमें 9th का भी सिलेबस वो लोग पूछ रहे थे, लेकिन 2020 जो अभी ये साल एग्जाम हुआ ना, उसमें उन लोगों ने अभी से डिसाइड किया नहीं 9th का नहीं पूछेंगे, सिर्फ 10वीं की टेक्स्ट बुक से ही पूछेंगे, नहीं तो मैथ्स और साइंस दो सब्जेक्ट्स के लिए 9th भी पूछ रहे थे वो लोग, तो वो हिसाब से और इम्पोर्टेंट था, लेकिन हम वो भी समझने के लिए कर लेंगे। तो ये देखो एन ऑब्जेक्ट एट रेस्ट विल रिमेन एट रेस्ट, मतलब कोई ऐसी पड़ी है चीज वो ऐसी ही रहेगी, अनलेस एक्टेड ऑन बाय एन अनबैलेंस्ड फोर्स, तो उसको हिलाएगा तब तक वो चीज हिलेगी नहीं, नहीं और अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में तो मोशन में ही रहेगी, वही मोशन में, वही डायरेक्शन में मोशन में रहेगी, अनलेस एक्टेड अपॉन बाय एन अनबैलेंस्ड फोर्स। समझ में आता है? कोई भी चीज अगर जैसे हम अभी, हाँ बोलो। हाँ बट मैम अभी जैसे आपने बोला कि मतलब कोई भी चीज अगर कोई एक मोशन में तो वो मोशन में ही रहेगी, मतलब अभी फुटबॉल एक मोशन में जा रहा है तो उसमें अब तक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं होगा तब भी वो रुक जाएगा ना स्पेसिफिक डिस्टेंस पे। हाँ तो मैं वही बताऊंगी क्यों रुकता है, वो भी मैं बताती हूँ। जैसे मैंने अर्थ और मून की भी बात की, मून अर्थ के गोल गोल घूमता है, लेकिन मून को तो सीधे जाना है और उसको सीधे जाते ही जाना है, क्योंकि मून के ऊपर और कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है, सिर्फ अर्थ का ग्रेविटी एक्ट कर रहा है। वैसे अगर बॉल भी अगर स्पेस में होगा तो बॉल जाते ही जाएगा, जाते ही जाएगा, रुकेगा नहीं, कॉन्स्टेंट स्पीड में एक ही डायरेक्शन में जाते ही जाएगा वो बॉल, स्पेस में ऐसा होगा। लेकिन अर्थ पे ऐसा क्यों नहीं होता है? अर्थ पे हम जब बॉल को किक भी करते हैं एक डिस्टेंस के जाके वो रुक जाएगा, क्यों? क्योंकि जमीन के साथ फ्रिक्शनल फोर्स है, फ्रिक्शनल फोर्स समझते हैं, जो जमीन से घिसड़ते हैं तो वो फ्रिक्शनल फोर्स है, तो उससे भी अगर जैसे स्लिपरी कुछ है तो हम फास्ट स्पीड में जा सकते हैं, और स्लिपरी नहीं है, रफ जगह है तो उसके लिए थोड़ा फ्रिक्शन लगता है ना, वो इतनी स्पीड नहीं आती, तो फ्रिक्शनल फोर्स जो होता है उसकी वजह से स्पीड रुकती है। एयर जो है, एटमॉस्फेयर है, एयर है, एयर के अंदर भी फोर्स है, बॉयंट फोर्स बोलते हैं, तो उसकी वजह से भी चीजें रुक जाती है। तो एटमॉस्फेयर में ऐसे होता है, स्पेस में एक्चुअली बॉल भी सीधे सीधे जाएगा। तो ये एक्चुअली लॉ ऑफ मोशन ऐसे कि वो एक्सटर्नल, मतलब क्या बोल रहे हैं कि सीधे सीधे जाते जाएगा अनलेस एक्टेड ऑन बाय एन अनबैलेंस्ड फोर्स, जो यहाँ लिखा है ना। अनबैलेंस्ड फोर्स कौन सा एक्ट? बॉयंट फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट कर रहा है जिसकी वजह से वो रुक जाती है चीज एटमॉस्फेयर में ऐसे। तो ये न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है कि फोर्स होगा तो ही चीज हिलेगी, नहीं तो वो ऐसी पड़ी रहेगी या चलती रहेगी तो जाती ही जाएगी। न्यूटन सेकेंड लॉ क्या है कि ज्यादा फोर्स लगाएंगे, इफ यू अप्लाई मोर फोर्स टू एन ऑब्जेक्ट उसका ज्यादा स्पीड में भागेंगे, ये ऑब्वियस है, हमको पता है, ज्यादा ताकत लगाएंगे। तो ये एक्चुअली सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से हमको फोर्स का फॉर्मूला मिलता है। फोर्स का फॉर्मूला क्या है ये याद रहना चाहिए, क्या है? फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। समझ आया? मास मतलब जितना वजन है उतना, और जितना एक्सेलरेशन उसके स्पीड, जितनी स्पीड क्या रेट पे बढ़ रही है, एक्सेलरेशन मतलब रेट ऑफ चेंज ऑफ स्पीड, समझते हैं ना? स्पीड मतलब स्पीड, जैसे गाड़ी की स्पीड है, एक्सेलरेशन मतलब क्या, वो स्पीड हम कितना बढ़ा रहे हैं, है ना? उसको बढ़ाने का जो होता है वो है ना, स्पीड का यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकेंड। मीटर पर स्पीड का, और एक्सेलरेशन का क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। स्क्वायर मतलब एक्सेलरेशन क्या होता है? चेंज इन स्पीड अपॉन टाइम। ओके, एक्सेलरेशन मींस चेंज इन स्पीड अपॉन टाइम। स्पीड अपॉन टाइम, चेंज इन स्पीड मतलब स्पीड अगर चेंज नहीं हो रही है तो जीरो है, तो एक्सेलरेशन जीरो है, गाड़ी चल रही है एक स्पीड से ही चल रही है, 40 की स्पीड से चल रही है, हम उसको एक्सेलरेट नहीं कर रहे तो चलते ही जाएगी वो 40 की स्पीड से। लेकिन सच में भी गाड़ी चलते नहीं जाती है, हमको थोड़ा एक्सेलरेट करना पड़ता है, क्योंकि अभी फिर से वही है ना, बॉयंट फोर्स, एटमॉस्फेयर, फ्रिक्शनल फोर्स सब एक्ट करता है, तो गाड़ी स्पीड कम हो जाती है, लेकिन अगर स्पेस होता तो वैसे ही चलते रहते। एक्सेलरेशन जीरो मतलब गाड़ी रुकी हुई नहीं है, एक्सेलरेशन जीरो मतलब हम और स्पीड नहीं बढ़ा रहे। समझ में आया? तो स्पीड का यूनिट क्या होता है? बोलो। स्पीड इक्वल टू स्पीड मीटर पर सेकंड। हाँ, यूनिट। और फॉर्मूला क्या है स्पीड का? स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम। वेरी गुड। और एक्सेलरेशन का यूनिट क्या है, फॉर्मूला क्या है? हाँ,
मास पर सेकेंड स्क्वायर यूनिट है, मास नहीं मीटर, मास को भी हम एम लिखते हैं, देखो सिंबल होता है, सिंबल में हम छोटा एम लिखते हैं मास को, और ये जो एम होता है यूनिट में वो मीटर होता है, तो दोनों में कंफ्यूज, दोनों छोटा एम है लेकिन वो यूनिट में जब आएगा तो वो मास नहीं है, मीटर है ना, मीटर पर सेकेंड, विच इज यूनिट ऑफ डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट, मीटर में देखते हैं ना डिस्टेंस मीटर है ना, एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं मास का फॉर्मूला में एम आता है तो क्या वो मीटर है कि मास है, फोर्स इज इक्वल टू एम इंटू ए होता है, उसका फॉर्मूला है एम इंटू ए, एम क्या है यहाँ पे मास, और स्पीड का यूनिट है मीटर पर सेकेंड, एक्सीलरेशन का क्या है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, फॉर्मूला क्या है मास अपॉन फोर्स, नहीं एक्सीलरेशन का, नहीं नहीं ऐसा नहीं, मास अपॉन फोर्स भी नहीं आएगा, फोर्स अपॉन मास आएगा, ऐसे नहीं, एक्सीलरेशन मतलब चेंज इन स्पीड अपॉन टाइम, चेंज इन स्पीड अपॉन टाइम, स्पीड अपॉन टाइम, चेंज इन स्पीड है तो स्पीड का यूनिट आएगा ही मीटर पर सेकंड, और अपॉन टाइम और एक सेकंड आ गया इसलिए मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाता है, नीचे सेकंड दो बार आ गया ना, टाइम दो बार आ गया, समझ आते हैं, एक्सीलरेशन का यूनिट और फॉर्मूला भी याद रखने का, मतलब अगर स्पीड वी टू माइनस वी वन अपॉन टी ऐसा, समझ में आता है ना, चेंज इन स्पीड अपॉन टाइम इज एक्सीलरेशन, एक्सीलरेशन, तो ये फोर्स इज मास इनटू एक्सीलरेशन, तो अगर मास बढ़ेगा तो फोर्स भी बढ़ाना पड़ेगा, ज्यादा वजनदार चीज होगी तो फोर्स बढ़ानी पड़ेगी, और अगर एक्सीलरेशन जितना उससे ज्यादा स्पीड पे लेके जाना है और एक्सीलरेट करना है उसको, तो फिर से वो फोर्स बढ़ेगा, फोर्स बढ़ेगा, हाँ। मास बढ़ेगा तो फोर्स भी बढ़ाना पड़ेगा हमको, एक्सीलरेशन ज्यादा करने का तो भी फोर्स बढ़ाना पड़ेगा हमको, यस हाँ, तो फोर्स इज मास इनटू एक्सीलरेशन, तीन फॉर्मूला किए अभी हमने, स्पीड का फॉर्मूला, एक्सीलरेशन का फॉर्मूला, फोर्स का फॉर्मूला, याद रहेगा, ठीक है, यस ठीक, फिर अब ये वही है मोर फोर्स तो एक्सीलरेशन, मास वही है तो हमको एक्सीलरेशन बढ़ाना पड़ेगा, अगर ज्यादा फोर्स लगाएंगे तो एक्सीलरेशन बढ़ेगा, ऐसे यस, ये सेकंड लॉ है कि इफ यू अप्लाई मोर फोर्स टू एन ऑब्जेक्ट इट एक्सीलरेट्स एट अ हायर रेट, तो एफ इज इक्वल टू एम इनटू ए, याद रखना है सेकंड लॉ, फिर थर्ड लॉ क्या है, एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, कुछ भी एक्शन लेंगे तो उसका रिएक्शन भी सामने आएगा, बराबर, जैसे ये एग्जाम्पल यहाँ क्या दिया गया है, एक ये जो है रॉकेट का है कि रॉकेट जब हम रॉकेट स्पेस में भेजते हैं तो रॉकेट स्पेस में भेजते तो कैसे जाती है रॉकेट, नीचे एग्जॉस्ट जो उसके अंदर गैसेस होते हैं वो सब फ्यूल बर्न होता है, रॉकेट खड़ी ऊपर जाती है ना ऐसे सीधे ऊपर जाती है, तो फ्यूल जो उसके अंदर होता है बर्न होता है, और इतना एग्जॉस्ट गैसेस वो फोर्स से जमीन पे फेंकती है ऐसे, और वो फोर्स इतना जमीन पे इतना गैसेस इतना जोर से फेंकते हैं कि उसके ऊपर उसको तो सामने रिएक्शन में फोर्स मिलता है उसे वो पूरे स्पेस में जा सकती है रॉकेट, ऐसे होता है रॉकेट भी जाती है, तो कभी लॉन्च भी देखोगे रॉकेट लॉन्च तो ऐसे ही होता है कि नीचे फोर्स से जब वो पुश करते तो ऊपर जाती है, है ना, हाँ, मतलब पिछले साल चंद्रयान का जो लॉन्च हुआ था उसके अंदर भी सेम था, वो ग्रेविटेशन की वजह से होता है ना, ग्रेविटेशन की वजह से नहीं होता ये, वही है ग्रेविटेशन तो उसको नीचे पुल करेगा ना, ग्रेविटेशन ऊपर नहीं लेके जाएगा, हाँ नहीं नहीं वही ना, मतलब नीचे ग्रेविटेशन पुल करता है इसलिए उसको नीचे से फोर्स अप्लाई करते हैं, नहीं ऊपर जाने के लिए फोर्स नहीं, ग्रेविटेशन तो सब पे एक्ट कर रहा है, ग्रेविटेशन ये एक्शन रिएक्शन का फोर्स है, जो गैसेस नीचे जा रहे हैं तो गैसेस वही फोर्स से ऊपर भी आते हैं, तो ग्रेविटी नहीं है यहाँ, ग्रेविटी और एक एग्जाम्पल है, जैसे ये देखो जब बॉक्सर बॉक्सिंग कर रहे लोग तो एक्शन क्या है, ये बॉक्सर ने दूसरे को मारा, एक पंच मारा फेस पे, ठीक है, अब ये पंच फेस पे मारा तो क्या होता है, उसके ऊपर भी रिएक्शन आता है, फेस पे उसका पूरा फेस पे आया एक्शन, और उसके हाथ पे भी रिएक्शन आता है, उसके हाथ पे भी सामने रिटर्न में रिएक्शन आता है, किसी को मारते तो हमको भी लगता है ना, तो वो जो रिएक्शन होता है जो एग्जर्ट्स फोर्स, तो वो एक्शन का रिएक्शन होता है, जैसे ये और एक एग्जांपल है, देखो गन से जब बंदूक चलाते हैं वो भी इतना इजी नहीं होता, बंदूक चलाते तो गोली निकली, गोली आगे जाएगी लेकिन हाथ पे भी पूरा झटका आता है ना, गोली आगे जा रही है लेकिन पीछे प्रेशर आता है, पूरा हाथ पूरा हिल जाता है, तो वो क्या है, रिएक्शन है, तो ये ग्रेविटी नहीं है, ये ग्रेविटेशनल नहीं है, ये एक्शन रिएक्शन थर्ड लॉ ऑफ मोशन है, ये बोट का भी बताया है, बोट से हम जब बोट को पीछे पुश कर रहे हैं मतलब आगे जाने के लिए पैर पीछे पुश कर रहा है तो हमको आगे का थ्रस्ट मिलता है, बोट पीछे जाती है लेकिन हमको आगे थ्रस्ट मिलता है, हम आगे पहुंचते हैं, ऐसा, सॉरी सॉरी, ये और एक है ये बलून का भी,
बलून से गैस नीचे जाती है, जब हवा भरी हुई नीचे आती है तो बलून ऊपर उड़ता है, ऊपर उड़ता है, हवा नीचे जा रही है, लेकिन हवा नीचे जाते हुए उसके ऊपर प्रेशर डाल रही है, हवा तो नीचे ग्रेविटी जमीन तक नहीं पहुंची, लेकिन हवा जैसे बाहर निकलती है बलून ऊपर जाते जाते, तो ये एक्शन रिएक्शन है ऐसा। तो न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन है, एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, ऑपोजिट रिएक्शन, तो ये तीन लॉज हमने किए। एक है कि जो चीज इनर्शिया, लॉ ऑफ इनर्शिया, फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं। इनर्शिया का क्या मतलब है कि जिसको जैसे पढ़ा है वो वैसे ही पढ़े रहता है, इनर्शिया मतलब पढ़ाई नहीं शुरू की तो पढ़ाई नहीं शुरू की तो ऐसे ही पढ़ा है, जब तक कोई धक्का नहीं देगा कोई कुछ बोलेगा नहीं तब तक नहीं करते ऐसा, तो वो लॉ ऑफ इनर्शिया है, एक चीज कर रहे तो करने बैठ ही गए ऐसा, वो हिलते नहीं है, रुका है तो रुका ही है, चलता है तो चलता ही जा रहा है ऐसा, तो वो लॉ ऑफ इनर्शिया है। सेकेंड इज लॉ ऑफ फोर्स, मास एफ इज इक्वल टू एम इन टू ए, ये हमने देखा ना, और थर्ड है एक्शन रिएक्शन, एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। तो ये न्यूटन्स थ्री लॉज ऑफ मोशन जो आपके फर्स्ट पेज नंबर वन पे नीचे लिखा है, कैन यू रिकॉल मी, तो हमने ये रिकॉल किया है ना। इधर आगे क्या है, न्यूटन्स इक्वेशन ऑफ मोशन, अब ये हाँ बोलो बोलो, मतलब ये लॉज जो होते हैं तो उनकी डेफिनेशन जब मतलब जो वो लॉ अगर एग्जाम में पूछे गए तो उनके वर्ड चेंज हुए तो मतलब मार्क्स कट जाते हैं कि उसके अंदर तुम्हारी टेक्स्ट बुक से लिखने का ना, इसमें क्या है, और ये एक्चुअली 9th स्टैंडर्ड है, हां टेक्स्ट बुक से लिखने का मार्क्स कट जाते हैं, मतलब अगर मीनिंग ज्यादा चेंज नहीं होता तो मार्क्स नहीं कटेगा, मीनिंग ज्यादा चेंज नहीं करते, हर एक आंसर में ना इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं जो होने चाहिए आंसर में, फिर वो थोड़ा आगे पीछे और कहीं हुआ तो चलता है, ऐसा कुछ नहीं है एकदम रट्टा मारना नहीं है, लेकिन डेफिनेशन ट्राई करने का, वैसे ही अपने वर्ड्स में भी थोड़ा लिख सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन याद करना चाहिए अच्छे से, ये अभी पेपर जो आएगा अभी मतलब टेस्ट जो आएगी ना संडे को, तो वो मतलब टेस्ट बुक के एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के ऊपर डिपेंड होगी, मतलब जो साइंस टू का पेपर होगा ना उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस टेक्स्ट बुक से भी आएंगे, बड़े आंसर जो है वो टेक्स्ट बुक के पीछे के ही होंगे, लेकिन ऑब्जेक्टिव टाइप जैसे है ना क्वेश्चन समझते हैं, फिल इन आंसर मतलब फिल इन द ब्लैंक्स ऐसा जो भी है वो सब वो टेक्स्ट बुक से आएंगे, एमसीक्यूज वगैरह टेक्स्ट बुक से आएंगे, सिर्फ नोटबुक के नहीं आएंगे, टेक्स्ट बुक के पीछे के एक्सरसाइज के नहीं आएंगे, लेकिन बड़े आंसर एक्सरसाइज के ही आएंगे। तो अभी ये लॉज ऑफ मोशन हो गया, दूसरा इम्पोर्टेंट है इक्वेशंस ऑफ मोशन, न्यूटन्स इक्वेशंस ऑफ मोशन, ये भी हमने 9th स्टैंडर्ड में किया है, तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन है, फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड इक्वेशन, थर्ड इक्वेशन, और ये बहुत इम्पोर्टेंट है इसलिए क्योंकि क्योंकि ये ग्रेविटेशन चैप्टर में प्रॉब्लम्स है, न्यूमेरिकल्स है ना, साइंस में न्यूमेरिकल्स है, क्वेश्चन पता है ना प्रॉब्लम्स होते हैं, न्यूमेरिकल्स में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आता है मुझे, हाँ तो सबको आता है वो, तो वो न्यूमेरिकल्स जो है ना, न्यूमेरिकल्स के लिए हमको फॉर्मूले याद होने चाहिए, तो ये इक्वेशंस ऑफ मोशन के फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये चैप्टर में अभी देखो मैंने तुमको पहले बताया 2019 में अगर साइंस वन के फर्स्ट चैप्टर की बात करो तो 2019 में 5 मार्क्स के सवाल आए थे 2019 फर्स्ट पेपर में, फर्स्ट क्वेश्चन तो सिंपल था, 1 मार्क का क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव था, जब हम ये चैप्टर में करेंगे वो पार्ट आएगा तो मैं तभी बताऊंगी क्या पूछा था, सेकंड जो था वो 2 मार्क का न्यूमेरिकल ही था, और दूसरा जो था वो भी 3 मार्क का, एक्चुअली न्यूमेरिकल के जैसा ही फॉर्मूले में ही आंसर था उसका, तो 5 मार्क तो न्यूमेरिकल जैसे ही आए और 1 मार्क खाली ऑब्जेक्टिव में आए, 2020 ये साल जो क्वेश्चन पूछे थे ना उसमें न्यूमेरिकल्स नहीं था, उसके अंदर एक गिव रीजन पूछे 2 मार्क का, 3 मार्क का भी एक आंसर पूछे, लेकिन हम लोग न्यूमेरिकल मतलब कैंसिल भी नहीं हुए, कैंसिल तो नहीं होएंगे वो तो आ सकते हैं, लेकिन ये चैप्टर में एक्चुअली न्यूमेरिकल से सबसे इम्पोर्टेंट है, छोड़ नहीं सकते, एक्चुअली 2020 में केपलर्स लॉज पूछे थे, 3 मार्क के लिए 3 केपलर्स लॉज है ना पेज 3 पे वो पूछा था, और 2000 और एक 2 मार्क का भी गिव रीजन, तो ये न्यूटन, हाँ जी सुन रहे हो ना, हेलो, हाँ न्यूटन इक्वेशन ऑफ मोशन है, तो ये न्यूटन इक्वेशन ऑफ मोशन भी इम्पोर्टेंट है, ये 3 इक्वेशन है, ये देखो दिख रहा है ना पूरे 3 इक्वेशन दिख रहे हैं, बट मैम ये लास्ट वाला नहीं दिख रहा है, अभी दिख रहा है, ओके
यस हाँ तो ये जो है v इज इक्वल्स टू u प्लस at, अभी यहाँ पे v u at ये सब क्या है ये पता होना जरूरी है ना। हाँ पता है तुमको कभी आप गैस भी कर सकते हो या याद है नाइंथ का कुछ। v इज इक्वल टू स्पीड, v इज स्पीड, कौन सी स्पीड, u क्या है देखो स्पीड और वेलोसिटी सेम होता है, स्पीड और वेलोसिटी फर्क ये है कि स्पीड इज स्केलर क्वांटिटी, वेलोसिटी इज वेक्टर क्वांटिटी, मतलब के स्पीड जो है उसके अंदर डायरेक्शन नहीं होता है और वेलोसिटी जो है उसके अंदर डायरेक्शन भी इम्पोर्टेंट होता है, और u जो है वो इनिशियल वेलोसिटी है, v जो है फाइनल वेलोसिटी है। याद रहेगा कि मतलब कोई भी चीज अगर जैसा एक बॉल है तो ये है, ये पीपीटी में भी लिखा हुआ, ये पीपीटी का ही पूरा वीडियो है, लिखना है लिख भी लो ऐसे, you can write down but it's all there in the video, yes video ppt pe video hai na, to ab tabhi aap dekhoge abhi iske baad to barabar samjhega, ha to yahan aage hai likha hua, main batati hu dekho u v kya hai wo sab likha hua hai lekin main abhi samjha rahi hu to can I take screenshot of that photo, are ye video hi hai na pura, ye pura video mein hai na, ye iska hi video hai na youtube pe jo video wo iska hi hai, yahi hai pura, to aap dekhoge to usme sab hai। हाँ, तो क्या मैं बोल रही हूँ, देखो v जो है वो क्या है फाइनल वेलोसिटी, u जो है इनिशियल वेलोसिटी, इसका क्या मतलब हुआ समझो, जैसे हम बॉल का भी एग्जांपल ले रहे हैं, बॉल पड़ा है उसको हमने किक किया बराबर, जब बॉल जमीन पे पड़ा है तो उसकी कोई स्पीड है वेलोसिटी है, स्पीड और वेलोसिटी एक ही मतलब समझो, नहीं है तो u क्या आया जीरो आया, इनिशियल वेलोसिटी इस बॉल की जीरो होगी, जब उसको किक किया तो किक से बहुत स्पीड में जाएगा, धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ेगी, जैसे हम किक करेंगे तो कोई चीज धीरे धीरे फोर्स में आके फिर स्पीड मैक्सिमम स्पीड पे जाएगी और फिर रुक जाएगी, रुक भी जाती है लेकिन वो मैक्सिमम स्पीड तक पहुंचती है ना, वो मैक्सिमम स्पीड जो है फाइनल वेलोसिटी होगी, तो यू इनिशियल वेलोसिटी क्या फाइनल मैक्सिमम स्पीड पे पहुंचती है, जैसे हमने बॉल को फेंका समझो हवा में, तो बॉल अगर यू इनिशियली हमारे हाथ में बॉल है यू जीरो है, बॉल हवा में हाइट तक गया तो जो हाइट तक गया वहां पे स्पीड सबसे ज्यादा होगी, वहां पे जाके रुक जाएगा ना फिर वापस नीचे आएगा, तो जो हाइट पे वो फाइनल वेलोसिटी है वो v है, वो सबसे ज्यादा होगी, तो u इनिशियल v फाइनल वेलोसिटी, ठीक है, a क्या होगा, a इज एक्सेलरेशन है ना, a इज एक्सेलरेशन, और t क्या होगा टाइम, टाइम वेरी गुड है ना, तो v इज इक्वल्स टू u प्लस at, ये फर्स्ट फॉर्मूला है न्यूटन्स फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, सेकेंड इक्वेशन क्या है s इज इक्वल्स टू ut प्लस हाफ at स्क्वायर, हाफ at है ना, ये भी सब s क्या होता है डिस्प्लेसमेंट, नहीं स्पीड नहीं है वेलोसिटी है ना, हम स्पीड की बात नहीं कर रहे यहाँ पे, वेलोसिटी की बात कर रहे हैं ना, तो स्पीड नहीं है ये डिस्प्लेसमेंट है, मतलब डिस्टेंस, ओके s इज डिस्प्लेसमेंट, ये याद रखना है, इधर अगर s को हमने सेकंड का भी s आता है t इज इक्वल टू 5s वो भी s होता है लेकिन वो सेकंड यूनिट में s है, ये फॉर्मूला में जो s है वो क्या है डिस्प्लेसमेंट नॉट स्पीड, स्पीड नहीं बोल रहे हम यहाँ पे, वेलोसिटी और इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी है ना, तो v और u है, s इज नॉट स्पीड, s इज डिस्प्लेसमेंट मतलब डिस्टेंस, इसकी यूनिट क्या होगी मीटर, s की यूनिट क्या होगी मीटर है ना, मीटर तो s इज इक्वल टू ut प्लस हाफ at स्क्वायर, और लास्ट वाला न्यूटन्स थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है वो है v स्क्वायर इज इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2as, ठीक है समझा तीनों फॉर्मूले, ये याद रखने के ये रट्टा होना चाहिए, ये चीज रट्टा माननी चाहिए, ये याद होने चाहिए, ये जो हमको अगर न्यूमेरिकल ग्रेविटेशन के अच्छे से करते हैं तो ये नहीं आता होगा तो नहीं, ठीक है, तो तीनों फॉर्मूले ये याद होने चाहिए, फर्स्ट इक्वेशन कौन सा है, सेकंड इक्वेशन कौन सा है, थर्ड इक्वेशन कौन सा है, क्योंकि जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो वहां लिखना है अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, और ये यूज करना है इक्वेशन v इज इक्वल टू u प्लस at, तो फर्स्ट इक्वेशन है सेकंड का थर्ड, तीनों लाइन में याद होने चाहिए कि फर्स्ट कौन सा है सेकंड कौन सा है थर्ड कौन सा है, ठीक है, ये हो गया, ये देखो s इज डिस्प्लेसमेंट, a एक्सीलरेशन, t टाइम, बराबर, ठीक है, हेलो हेलो फिर, हाँ ठीक है, तो ये हुआ हमारा ऊपर का पार्ट, वो इसको मैं बंद करती हूँ अभी, तो ये इनिशियल फर्स्ट पार्ट हुआ, उसके बाद चैप्टर में भी जो हमारा है इसैक न्यूटन का जो है वो भी हम देख लेते हैं।